वैसे भारत देश में आज भी लोग प्राचीन बहुत सी मान्यताओं को मानते हैं, जिसमें से ये भी एक है। जी हाँ, आज हम आपको जिस अंधविश्वास के बारे में बताने जा रहे हैं जिसे जानकर आप भी हैरान रह जाएंगे। आपको बता दे, लोगों की मान्यताओं को मानते हैं कि मेढक मेंढकी की शादी कराई जाए तो इंद्रदेव को खुश हो जाते हैं, और जब इंद्र देवता खुश हो जाते हैं तो बारिश भी होना भी तय है। कुछ ऐसा ही मामला मध्य प्रदेश का है, जहां मध्य प्रदेश के छतरपुर इलाके में बारिश न होने के कारण मेढक और मेंढकी की शादी का आयोजन करवाया गया है। वैसे तो आपने बैंड बाजे की धुन पर नाचते गाते बाराती, घोड़ी पर बैठा दूल्हा, बारात आने का इंतजार करती दुल्हन, ये नज़ारा आपने हर शादी में देखा होगा। दूल्हा और दुल्हन को देखकर कभी आपने कहा होगा कि क्या जोड़ी है। लेकिन शायद ही आप कभी ऐसी शादी में गए होंगे जिसमें दूल्हा मेढक बना हो और दुल्हन मेंढकी बनती है। मेढक की शादी है तो इसका यह बिल्कुल मतलब नहीं कि बस यूं ही शादी को कर दिया जाता है, बल्कि पूरी तैयारी के साथ शादी को करवाया जाता है। विवाह में शादी के सभी रीति रिवाजों को पूरा किया जाता है। शादी को करने के बाद में मेढक मेंढकी के नवविवाहित जोड़े को जल में प्रवाहित कर दिया जाता है, और प्रवाहित करते समय महिलाएं मंगल गीत भी गाती हैं। इस मेढक मेंढकी की शादी में बच्चे, बूढ़े तथा जवान सभी लोग शामिल होते हैं, तथा इस प्रकार की शादी का खर्चा भी सभी ग्रामीण लोग मिलकर करते हैं। ग्रामीणों ने कहना है कि देवराज इंद्र को प्रसन्न करने के लिए इंद्र और इंद्राणी के रूप में मेढक मेंढकी का विवाह कराने की परंपरा पीढ़ियों से चली आ रही है।